वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। आज हम दोबारा खेलने वाले इंडियन बाइक 3D गेम। आप सभी को पता होगा इस गेम में एक न्यू चीट कोड आया है, वो है बोट का, मतलब बोट नाव का। ठीक है, अभी हम चलते हैं, आपको बताते हैं चीट कोड। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे न्यू चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस। ठीक है, अभी आपको डायल करने हैं 3001। ठीक है, ये है चीट कोड बोट का। ये देखो अभी वो हेलो गाइस, वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।